सर जी ये है होंडा सिटी गाड़ी 10 मॉडल। इसका नाम मास्टर सुजुकी जो बैरंग है उसके कनेक्शन के बारे में हम बताएंगे आपको। कौन से चाबी से उसकी करंट आती है और कौन से अर्थ आते हैं और कौन कौन सी तारें जो मोटरों की होती हैं। चारे मोटरों की होती है ना, इस मोटर की और एक उस मोटर की और ये दो पीछे। इन सारी वायरिंगों का हम आपको बताएंगे कि कौन कौन सी वायरिंग और किस किस करवाने। ये हमने स्विच लगा दिया। और ये टेस्टर हमने अर्थ पे लगा दिया, खिड़की लगी हुई है। ये वाली चाबी सोच गया। ऐसे चेक कर ये चाबी सोच है। ये बिलू में नीली तारी और ये रेड में वाइट तारी ये है, ठीक है। ये भी चाबी सोच है और ये वाली वाइट में लाल तारी, सॉरी पीले कलर में लाल तारी। और ये रेड में ब्लैक तारी। ये तो होगा जो 24 का करंट है वो हमने आपको बताया। अब हम आपको बताएंगे अर्थ कौन सा और जो मोटरों की वायरिंग है वो कौन कौन सी। ये सर जी अब हम आपको चेक कराते हैं जो अर्थ कौन कौन से हैं। ये देख रहे हैं जहाँ टेस्टर जल जाएगा वहाँ समझो वो अर्थ है, ये अर्थ है। ये जो ब्लैक रंग की तार है ना ये वाली, ये जो मैंने ये पकड़ी हुई है ये अर्थ है। ये भी अर्थ है। ये कोई फ्यूज जल गया, वहाँ से ना कोई वायर अपना वायर टच हुई है जिसकी वजह से ये फ्यूज जला हुआ है। वो भी देख लेते हैं कौन सा जल गया। ये वाला फ्यूज 20 नंबर इस साइड से लेके इधर अपना तीसरा नंबर फ्यूज, 3 नंबर का फ्यूज है ना वो हम निकालेंगे।
और अब हम आपको बताएंगे कौन सी वायर मोटरों की होती है। ये जो दोनों तारे हैं ना, ये एक लाल में ब्लैक है और एक लाल में पीली है, ठीक है। ये इस साइड का दरवाजे की फ्रंट जो ड्राइवर साइड है, ठीक है। और अब आ जाएं ये वाली तार पे, ये ब्लू में लाल है, ये देख रहे हैं। ये वाली ब्लू में लाल रंग की तार है और ये ब्लू में वाइट है। ये उस साइड के दरवाजे के शीशे की मोटर की वायरिंग है। और ये वाली जो है ना, ब्लू में पीला रंग और ब्लू में ऑरेंज रंग, ये देख रहे हैं। ये दो, ये पीछे वाले दरवाजे की एक ये है ग्रे में वाइट तारी और एक ये मुकम्मल ग्रे है, इसमें कोई दारी नहीं है, सिर्फ मुकम्मल ग्रे और ग्रे में वाइट है। ये दूसरे साइड के ये पीछे दरवाजे हैं ना, उनकी मोटर की जो वायरिंग है शीशे की, ठीक हो गया। ये हमने आपको बता दिया है। अब हम इसको ना फिट करने जा रहे हैं। इसमें मसला ये था कि ये जो ये बटन है ना ड्राइवर साइड, ये ख़राब है। अब इसके साथ हम दोनों कर देंगे, वो वाला शीशा और ये वाला शीशा, इसको हम दोनों को एक बटन पे कर देंगे, ठीक है। ये मसला था, बटन तो इधर से नहीं मिला। अब इस बटन से हम दोनों काम करवा लेंगे, उस शीशे को और इस शीशे को। ये जो वायर हमने छील दी है ना, ये देख रहे हैं, नंगी कर दी हमने ये वायर, ये दोनों और ये दोनों, इन दोनों को लॉक कर देंगे ना वायरिंग से और इसके साथ इन दोनों को जोड़ लगा देंगे और वो भी काम करना शुरू कर देगा ये।